شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله لا سيما بقية الله ولعنة الله على أعدائهم أعداء الله من يومنا هذا إلى لقاء الله أما بعد فقد قال الإمام أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليهم السلام شيئان لا يؤذن ثوابهما العفو والعدل. عزیزان گرامی, اللہ نے ہم انسانوں کو کچھ اس طرح سے پیدا کیا ہے کہ ہم فطرتاً معاشرت پسند ہیں, ہمیں تنہا رہنا پسند نہیں ہے, مل جل کر کے رہنا ہماری فطرت ہے. ہماری ضرورتیں کچھ ایسی ہیں کہ ہم اپنی تمام ضرورتوں کو تنہا اور اکیلے پورا نہیں کر سکتے, بلکہ ایک دوسرے کی مدد کے محتاج ہیں, ایک دوسرے کے تعاون کے محتاج ہیں. اور جب ہم ایک دوسرے سے مدد چاہیں گے, ایک دوسرے سے تعاون لیں گے, تو یہ اسی وقت ممکن ہے جب ہم ایک دوسرے کے ساتھ رہیں. اور جب ہمیں ساتھ رہنا ہے تو ساتھ رہنے کے لیے, اجتماعی زندگی کے لیے کچھ اصول و قوانین کا ہونا بھی ضروری ہے. کہ اگر یہ اصول و قوانین نہ ہوں گے تو ہماری زندگی کی بقا اور ارتقاء مشکل ہو جائے گی. ایک قانون معاشرتی زندگی کے لیے, سماجی زندگی کے لیے جو اسلام نے بنایا ہے, اس کا نام ہے عفو و بخشش. کیونکہ جب دو لوگ ایک ساتھ رہتے ہیں تو بہرحال کبھی نہ کبھی کسی نہ کسی سے کوئی رنجش ہو ہی جاتی ہے, انسان سے خطا ہو جاتی ہے, لغزشیں ہو جاتی ہیں. اب خطا و لغزش کی صورت میں اگر عفو و بخشش سے کام نہ لیا جائے, ایک دوسرے کی خطاؤں سے چشم پوشی اختیار نہ کی جائے, بلکہ اگر اینٹ سے اینٹ کا جواب پتھر سے دینے کا رواج ہو جائے, تو یہ زندگی کی گاڑی آگے نہیں چل سکتی ہے. مولا کائنات حضرت امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام, جن کی شہادت کا دن ہے آج, مولا اپنے ایک بہت ہی قیمتی جملے میں بہت ہی حکمت آمیز بات فرماتے ہیں. مولا کا ارشاد ہے کہ دو چیزیں ایسی ہیں جن کا ثواب تولا نہیں جا سکتا, جن کا ثواب ناپا نہیں جا سکتا. شیئان لا یوزنان, دو کام ایسے ہیں, ہر چیز کا آپ ثواب تول سکتے ہیں, اس کا حساب کر سکتے ہیں, مگر دو چیزیں ایسی ہیں جن کا حساب کرنا ممکن نہیں ہے, ان کے ثواب کو اندازہ نہیں لگایا جا سکتا, ان کے ثواب کا. العفو والعدل, ایک عفو و بخشش ہے, لوگوں کی خطاؤں سے درگزر کرنا, لغزشوں کو معاف کر دینا, اور دوسرے عدل و انصاف کی بنیاد پر زندگی بسر کرنا. قرآن مجید نے بھی عفو و بخشش کے لیے خاص زور دیا ہے. چنانچہ قرآن مجید میں ارشاد ہوتا ہے کہ وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ. ایک دوسرے کی خطاؤں کو معاف کریں, ایک دوسرے کی لغزشوں سے چشم پوشی اختیار کریں. یہاں پر دو لفظ استعمال ہوا ہے, عفو اور صفح. عفو کا معنی ہے خطا کو معاف کر دینا, یعنی ہم نے احساس تو کیا کہ انہوں نے ہمارے ساتھ زیادتی کی ہے, اور ہمیں احساس ہے بھی ان کی زیادتی کا, لیکن ہم ان کی زیادتی کا جواب زیادتی سے نہیں دیتے. اینٹ کا جواب پتھر سے دینے کے بجائے ہم انہیں معاف کر دیتے ہیں, سزا ہی نہیں دیتے انہیں. اور صف کا مطلب یہ ہے کہ ہم کسی کی غلطی کو غلطی ہی نہ سمجھیں, نظر انداز کر دیں, گویا کچھ ہوا ہی نہیں ہے,
ये मरहला जो है वो सज़ा न देने वाले मरहले से बढ़ के है। इस्लाम कहता है बल याफू बल यस्फहू, आफ़ भी करो सफ़ भी करो, न सिर्फ ये कि ख़ता को माफ़ कर दो, दिल में कुछ रखो भी नहीं उनके सिलसिले में। अला तुहिब्बून अन यग़फिरल्लाहु लकुम, अगर एक इंसान ने हमारे साथ ज़्यादती की है, ख़ता की है, उससे लग़्ज़िश हुई है हमारे सिलसिले में, हमने भी खुदा के सिलसिले में कितनी लग़्ज़िशें की हैं, हमने भी खुदा का कितना गुनाह किया है, हम क्या चाहते हैं, खुदा हमें माफ़ करे या सज़ा दे दे? यकीनन हम तो यही चाहेंगे ना कि खुदा हमारी ख़ताओं को माफ़ करे, नज़रअंदाज कर दे। इरशाद होता है क्या तुम नहीं चाहते कि अल्लाह तुम्हें माफ़ कर दे? तुम दूसरों की ख़ताओं को माफ़ करो, अल्लाह तुम्हारी ख़ताओं को माफ़ करेगा। अला तुहिब्बूना यग़फिरल्लाह लकुम, क्या तुम ये नहीं चाहते कि अल्लाह तुम्हारी ख़ताओं को माफ़ कर दे? अल्लाहु गफूरुर रहीम, अल्लाह तो बहुत माफ़ करने वाला और रहम करने वाला है। लिहाजा बड़ी अहम तालीम है इस्लाम की इस सिलसिले में। मौला कायनात ही का कौल ये है, वो बहुत सारे अफराद वो होते हैं जो माफ़ करने को तैयार नहीं होते, उनके यहाँ हुनर इंतकाम लेना है, बदला लेना है। मौला फरमाते किल्लतुल आफ अकबहुल उयूब, कुछ लोग माफ़ करते हैं मगर बहुत कम माफ़ करते हैं। 100 आदमियों ने अगर ख़ता कर दी तो 5 को माफ़ कर दिया, 95 से ये जो है बदला ले लिया। किल्लतुल आफ अकबहुल उयूब, अफ व बख्शिश में कमी सबसे बड़ा ऐब है। وَالتَّسَرُّعِ لِلْإِنْتِقَامِ أَعْظَمُ الذُّنُوبِ, और सज़ा देने में, बदला लेने में, इंतकाम लेने में जल्दी करना जो है ये सबसे बड़ा गुनाह है। मौलाए कायनात ने सिर्फ ज़बान से नहीं कहा है अफ़ व बख्शिश के लिए, बल्कि मौला की अमली ज़िंदगी और अमली सीरत भी इसी की गवाह है। चुनांचे रवायात में मिलता है कि मौला अपनी हुकूमत के ज़माने में एक दफ़ा घर से बाहर निकले, मौला ने क्या देखा? मौला ने ये देखा कि एक कनीज सड़क के किनारे बैठी हुई रो रही है, आंसू बहा रही है। अली ठहर गए, क्योंकि अली किसी को आंसू बहाता हुआ देख नहीं सकते थे। गए उसके पास, क्या बात है? कहा मैं कनीज हूँ, मेरा आका फला शख्स है, उसने मुझे खुरमा ख़रीदने के लिए भेजा था, मैं खुरमा ख़रीद के जब घर गई तो मेरे आका को ये खुरमा पसंद नहीं आया, उसने कहा जाओ वापस करके आओ। मैं जब वापस करने आई तो दुकानदार वापस करने पर तैयार नहीं हुआ। अब मुझे डर है इस बात का कि मैं अगर घर वापस जाऊंगी खुरमा वापस किए बगैर, ये ख़राब खुरमे लेकर के अगर जाऊंगी तो मेरा आका मुझे सज़ा देगा। मौला उसे लेकर के खुरमा फरोश की दुकान पर आए और उससे मौला ने कहा कि इसका खुरमा वापस ले लो। वो मौला को पहचान नहीं रहा था, उसने बजाय इसकी खुरमे को वापस लेता मौला के सीने पे हाथ मार के धक्का दे करके मौला को पीछे करना चाहा कि मैं खुरमा वापस नहीं लूँगा। वहाँ खड़ा हुआ कोई और शख्स जो मौला को पहचानता था चीख पड़ा, अरे तू क्या कर रहा है? तू जानता है कि तूने किसके सीने पे हाथ मारा है? ये अमीरुल मोमिनीन हैं, खलीफतुल मुस्लिमीन हैं। मौला के कदमों पर गिर गया, मौला मुझे माफ़ कर दीजिए। मौला ने कहा जा, मैंने तुझे माफ़ कर दिया, लेकिन अगर तू इसके खुरमे को वापस ले लेगा, लोगों के साथ मोहब्बत से पेश आएगा, तो मैं तुझसे और भी ज़्यादा खुश हो जाऊंगा। मौला कायनात की ज़िंदगी में इस तरह के कारनामे भरे हुए हैं। जंग जमल बहुत संगीन जंग थी, बहुत भारी जंग थी। मौला कायनात ने उस जंग में शरीक होने वालों को फतह के बाद माफ़ कर दिया, आम ऐलान कर दिया गया था जो भाग गए हैं उनका पीछा न किया जाए, ज़ख्मियों से बासपुरस न की जाए, असीरों को कत्ल न किया जाए, और जिन लोगों ने हथियार डाल दिया है उन्हें किसी किस्म की तकलीफ़ न पहुंचाई जाए, वो आज़ाद हैं। बिल्कुल वही अंदाज जो फ़तह मक्का के मौके पर पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का था, वही अंदाज़ मौलाए कायनात ने जंग जमल के मौके पर अपनाया। मौला की अमली ज़िंदगी भरी हुई है अफ़ व बख्शिश से कि किस तरीके से मौला ने अपने साथ बदसलूकी करने वालों को माफ़ फरमाया है। मशहूर वाक़या है कि अबू हुरैरा ने एक मरतबा मौला के शान में गुस्ताखी की, अलबत्ता मौला के पसे पुश्त
मौला को ये जो है बुरा भला कहा, इसकी खबर मौला को हो गई थी। दूसरे दिन अबू हुरैरा किसी काम से मौला कायनात की खिदमत में हाजिर हुए, मौला ने जो उनकी मुश्किल थी, जो उनका तकाजा था, उसे पूरा कर दिया। मौला के बाद असहाब ने कहा, मौला आपने इसके साथ ऐसा किया है? मौला ने फरमाया कि इन्नी लअस्तहयी अन यगलबा जहलहू अला इल्मी व ज़म्बहू अफ़वी व मसअलतुहू जूदी। मुझे शर्म आई इस बात से कि उसकी जहालत मेरे इल्म पर गालिब आ जाए, उसकी खता और लग्ज़िश मेरे अफ़ो बख्शिश पर गालिब आ जाए, और उसका सवाल मेरी सखावत पर गालिब आ जाए। इसलिए मैंने जानते हुए उसकी मुश्किल को हल कर दिया। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।